आप देख रहे हैं न्यूज लीडर्स, सच है तो खबर है। खरगोन जिले से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां प्रस्तावित औद्योगिक क्षेत्र को लेकर ग्रामीणों में भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है। धूलकोट गांव की जमीन पर उद्योग स्थापित करने के प्रस्ताव का ग्रामीणों ने खुलकर विरोध किया। खरगोन जिले के ग्राम धूलकोट में प्रस्तावित औद्योगिक क्षेत्र को लेकर विवाद गहराता जा रहा है। मंगलवार को बड़ी संख्या में ग्रामीण कलेक्टर कार्यालय पहुंचे और प्रशासन को आवेदन सौंपकर अपनी आपत्ति दर्ज करवाई। हमारे धूलकोट पंचायत की बगड़खेड़ी गांव में जो कई साल से खेती करके आ रहे हैं किसान, कम से कम 150 साल से हम खेती कर रहे हैं। और यहाँ आज से 15-20 साल पहले इस गांव का विकास हस्तरेखित चलता था, जब तक निकलता था उनको शासन से लाभ नहीं मिलता था। लेकिन जब से कंप्यूटर में जो ऑनलाइन किया गया है, उस समय से इसका रिकॉर्ड गुम हुआ है, तो अभी तक उसका रिकॉर्ड कोई सुधार नहीं हो रहा है। और हम चाहते हैं कि जो अभी देश भर में पैसा एक्ट लागू हुआ है, पैसा एक्ट के माध्यम से जो भी पैसा एक्ट बताता है, उस नियम के तहत अगर इस जमीन को जो भी त्रुटि बताया जा रहा है, पैसा एक्ट और ग्राम सभा के माध्यम से इसको शासन पैसा एक्ट और ग्राम सभा के माध्यम से शासन इसे जोड़े और पैसा एक्ट ग्राम सभा के माध्यम से इस गांव की सर्वे किया जाए और गांव वाले किसानों को भूमि का पट्टा बनाया जाए। अगर ये औद्योगिक क्षेत्र खोल देंगे तो ये किसान कहाँ जाएंगे? तो हम कभी भी किसी भी स्थिति में औद्योगिक क्षेत्र नहीं खोलने देंगे। तो सभी औद्योगिक क्षेत्र आ जाए, उसका विरोध करेंगे। रोजगार मिलेगा तो क्या होगा? रोजगार हम पढ़े लिखे लोगों को रोजगार है, अनपढ़ लोगों के लिए रोजगार कहाँ है? किसानों के लिए रोजगार कहाँ है? तो ये कंप्यूटर का जमाना है सर। रोजगार के मामले में किसानों को बहकाना बेकार बात है। हम जो खेती करते हैं पूरा देश खाता है, हम जो खेती में कमाते हैं उसी अनाज से पूरा देश चल रहा है। इसमें हम कम से कम 300 लोग प्रभावित है। हम किसी भी कीमत में यहाँ औद्योगिक क्षेत्र नहीं डालने देंगे। हमारा एक ही लक्ष्य है, हमारे गाँव का रिकॉर्ड सुधारा जाए, हमारे गांव में जो भी किसान है उन किसानों को पावती पट्टा बनाया जाए। मेरा नाम बलिराम सोलंकी, धूलकोट सरपंच बलिराम सोलंकी। ग्रामीणों के मुताबिक खसरा नंबर 318/2 की लगभग 200 हेक्टेयर भूमि पर उद्योग स्थापित करने की योजना है, लेकिन ये जमीन वास्तव में ग्राम दगड़खेड़ी के किसानों की आजीविका का मुख्य आधार है। ग्रामीणों का कहना है कि 200 से अधिक किसान परिवार पीढ़ियों से इस भूमि पर खेती और पशुपालन कर रहे हैं, जबकि राजस्व रिकॉर्ड में इस जमीन को खाली दर्शाया गया, जो पूरी तरह गलत है। उन्होंने भूमि रिकॉर्ड में त्रुटियों को सुधारने की मांग उठाई, जो वर्षों से लंबित है। साथ ही ग्रामीणों ने यह भी आरोप लगाया कि इस प्रस्ताव से पहले ग्राम सभा की सहमति नहीं ली गई, जो नियमों के विरुद्ध है। हम खरगोन कलेक्टर, जैसे हमारे धूलकोट दगड़खेड़ी गांव हमारे पीढ़ी से पीढ़ी दर करते आ रहे हैं, जो कि हमारे यहाँ पुराने पावती पट्टे दिए थे। उसके बाद हमारे सामूहिक सोसाइटी के हिसाब से जमीन थी, उसको भंग होने के बाद फिर पावती पट्टे दिए और हमारा हस्तलिखित खसरा था। उस समय में हमको सब कुछ लाभ मिलता था, खसरा मिलता था, नक्शा मिलता था। जो ऑनलाइन का समय आया 2011 से, उसी टाइम से हमारा नक्शा और रिकॉर्ड गुम हुआ। तुम सरकार, कलेक्टर, एसडीएम, तहसीलदार के यहाँ आके जो हमारा नक्शा गुम हुआ है, हमारा लाभ जो मिलता था वो बंद हो गया। इसी कारण हमने बार बार कार्रवाई की, तो ये हमारी कोई आज तक सुनवाई नहीं की। तो इसलिए हम सब कलेक्टर ऑफिस आए हैं। अभी क्या समस्या है आप लोग? अभी जो लोग हमारे भूमि पे औद्योगिक बनाने के लिए भूमि मांग रहे हैं, नोटिस आया था पंचायत में, तो इसी नोटिस के आधार पर आए थे कि हमारे किसान 200 से 250 लोग खेती करते हैं और ये लोग खाली बताते हैं, तो खाली बताना विपरीत है। आगे आप क्या चाहते हैं? अभी चाहते हैं हमारा नक्शा सुधार किया जाए, अन्यथा नए सिरे से बनाया जाए, नहीं तो फिर हम लोग धरना प्रदर्शन करेंगे। जो उद्योग बनाने की बात की जा रही है, उद्योग केंद्र बनाने की बात की जा रही है, तो उसको लेकर क्या आपकी रणनीति रहेगी? हमारे आपत्ति यही है कि हमारे 200-250 घर बेघर हो रहे हैं, तो हमारी खेती सिवाय दूसरा कोई है नहीं। क्या नाम है आपका? सुभाष निंगोले। कहाँ से आए? धूलकोट दगड़खेड़ी। सरपंच साहब, ग्रामीणों ने साफ चेतावनी दी, अगर उनकी मांगों पर जल्द सुनवाई नहीं हुई तो वे आंदोलन का रास्ता अपनाएंगे। अब देखना होगा प्रशासन इस मामले में क्या रुख अपनाता है और क्या किसानों की चिंताओं का समाधान निकल पाता है या नहीं। ताजा खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने सुझाव हमें कमेंट में जरूर बताएं। खरगोन से दिग्विजय सिंह पटेल की रिपोर्ट।